Well, come to Abdullah World. अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू ब्रांड न्यू ब्लॉग। आज मैं अकेडमी आया हुआ था तो अचानक ही बारिश आने लग पड़ी है। सुबह तो बहुत गर्मी पड़ी है, अब अचानक ही बारिश आने लग पड़ी है। तो अब बारिश इंजॉय करते हैं, साथ आपको भी दिखाते हैं। आज भी फुल तेज़ बारिश है, बारिश में हल्का फुल्का नहा भी लेते हैं और फिर अकेडमी का टाइम शुरू हो जाना, फिर पढ़ भी लेते हैं। बस ये चेक करें, बारिश फुल स्पीड से आ रही है। बारिश फुल स्पीड से आ रही है। मैंने बोर्ड के वीडियो नहीं बना सका, मैंने कहा जल्दी जल्दी क्लिप शूट कर लूँ, इसके ऊपर वॉइस ओवर कर लेता हूँ घर जाके। अब मैं घर आके इसके ऊपर वॉइस ओवर कर रहा हूँ। देखिए सारे बैठे हुए हैं। अचानक बारिश आई है, अचानक ही। गर्मी बहुत थी तो सब खुश हो गए हैं, बारिश आई है तो सबको सुकून मिल गया कि अब तो एक आज की रात बिल्कुल सुकून से गुजरेगी। बारिश आ गई थी ना, चेक करें सारे बारिश इंजॉय करने के लिए खड़े हैं। देखें बताओ, गलियों में पानी खड़ा हो चुका है। गलियों में तेज बारिश है ना, गलियों में इसलिए पानी खड़ा हो गया। देखें आप, मैंने कहा साथ साथ हमने भी वो तो खाने के लिए क्लिप शूट कर लेता हूँ, इसलिए मैंने क्लिप शूट कर रहा हूँ। देखें ना पानी खड़ा है गलियों में, सब लोग खुश हो गए हैं, बारिश आई है तो एंजॉय करें आप। Thanks for watching vlog. Like, comment and share the vlog.